Hey, hi guys, good morning. How are you? Hope you're doing well. Time to give you another tip. Well, it's winter's time in North India. Does your bike behave the same the way my bike is behaving? Higher RPMs when you start the bike? Like this? ऐसे ही कर दिया ना भाई? वेल नॉट टू वरी, इट्स एब्सोल्युटली नॉर्मल। याद है हमारी पुरानी बाइक्स में हम चौक दिया करते थे सर्दियों के टाइम में, और बाइक हायर आरपीएम पे स्टार्ट किया करते थे। सेम थिंग इज नाउ इन दीज बाइक्स एंड विच इज ऑटोमेटिकली। यस, यू नो, ऑल बाइक्स आर मल्टी फ्यूल इंजेक्शन पॉइंट, सब कुछ ऑटोमेटिक है। सो ये वो चोक ऑटोमेटिक लेती है बाइक, और उसकी वजह से फॉर अ मिनट और फॉर 30 सेकेंड्स, किसी की 30 सेकेंड्स किसी का मिनट, ये बाइक इस हायर आरपीएम पे चलती है। फॉर मोर टिप्स फॉलो मी ऑन राइडर्स ट्रेल। टिप अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। बाय।